दोस्तों हम आपके लिए नई वीडियो लेके आ गए। आज की वीडियो में हम कीबोर्ड का रिव्यू करेंगे। सबसे पहले कीबोर्ड का नाम है एमिनेट ईफो फॉक्स फोल्डेबल गेमिंग वायर्ड कीबोर्ड। तो ये अपने 3 RGB रहेगा, ब्लू, रेड और ग्रीन। 87 टेंटिकल्स, 1 साल की वारंटी के साथ आएगी आपको। जैसे आपको लोग बताया 1 साल की वारंटी के साथ ईवो फॉक्स किसी कंपनी का नाम है। इन नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं। 12 मल्टीपल कीज लॉक कीज के साथ आएगी। एक बार तो इसको मैं आपको लुक दिखाऊंगा। इसका लुक भी एक तरीके से अच्छा लग रहा है। तो इसकी मेमोरी की के साथ ही अपने साथ आएगी। 4 फ्री गेम प्ले आएगा। वाइड केबल क्वालिटी की इसकी केबल है। 10 मिलियन की इसकी स्ट्रॉन्गेबिलिटी है। 9 एंटी की होस्टिंग के साथ अपना ये पूरा सेटअप आएगा। देखो, इसको रिवाइंड कर लीजिए एक बार। तो चलिए, आपने देख लिया तो इसकी डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं एक बार। लेजर, जैसे आपको बताया मैंने इस कीबोर्ड के बारे में, हम देख ले डिस्क्रिप्शन। प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन बोल लो इसको। लेजर इम्यून करेक्टर्स डिसाइडेड विंडोज 1 ब्रेडेड केबल के साथ आएगा। ये इसी को डिस्क्रिप्शन में आप पॉज करके एक बार ये पढ़ लेना। आपके लिए पूरी स्क्रीन पे पॉज रहेगा, तो एक बार जरूर से पढ़ जरूर लेना। तो इसकी कुछ हम रिव्यू भी चेक करेंगे। तो इन्हें 2 आते हैं इनके। ये कॉम्बो सेट है, एक गेमिंग में और ये। तो हम कीबोर्ड के बारे में बात कर रहे हैं। तो इस कीबोर्ड की प्राइस है 8999। अब इसकी दोस्तों इसकी प्राइस बढ़ चुकी है। अभी ये 9999 का हो चुका है। मैं आपको बता दूं क्योंकि जब मैंने इसको रिकॉर्ड करा जब इसकी प्राइस इतनी थी, अब इसकी बढ़ चुकी है। तो देखो, इसमें इतना फ़र्क क्या चल रहा है। पर आपको ये ऑफ़र मिलकर इतने का ही मिल जाएगा। इसमें अच्छे खासे ऑफ़र लगे पड़े हैं। जो आप ऑफ़र लगाओगे इनकी, इसका रिव्यू रेटिंग देख लो। 549 की इसकी रेटिंग है, जैसे आपने अभी देखा है। तो इसके कुछ कमेंट वो देख लेते हैं, इसकी कस्टमर रिव्यू कैसे है। तो इसकी सबसे पहले कुछ इमेज देख लेना एक बार आप। दोस्तों, थोड़ा नेट मेरा स्लो चल रहा था, इसके लिए। एक बार इसकी ये देखो, ब्लू एंड ब्लैक क्या अच्छा कलर दे रखा है। एक बंदे ने इतना अच्छा खासा डिस्क्रिप्शन लगा है, इसको ज़रूर पढ़ के एक बार देख लेना आप। तो ये अपना इसका ये लुक रहेगा, ब्लू पिंकिश और कुछ हल्का ग्रीन सा, इसका कुछ कॉम्बो सा लग रहा है। तो ये तो हो गया था। अब अगले की तरफ चलते हैं। तो अगला है अपना जेब्रॉनिक की तरफ से आने वाला जेबवॉर। तो ये अपना जेब्रॉनिक की तरफ से आने वाला है। इन दोनों कॉम्बो में आता है। पर मैं आपको बताऊंगा ये कीबोर्ड एकदम मस्त कीबोर्ड माना जाता है मेरे हिसाब से। एक तो इसकी प्राइस में और इसके RGB इसके दांसू कीबोर्ड लगेगा आपको। इसका कॉम्बो में आता है। आप चाहो तो पर माउस खरीद लेना, कीबोर्ड खरीद लेना। तो एक बार इसकी रेट देख लेते हैं। 1229 की इसकी अमेजोन पे इसकी प्राइस है। 393 के इसकी रिव्यू है और 99 इसके एंथरल क्वेश्चन है। तो इसकी कुछ ये कीज होगी, एकदम क्या मस्त देखने में इसका लुक लगेगा आपको। एक बार आप ट्राई करके देखना, इसका मैकेनिकल का फुल फील आएगा आपको कि हाँ, कि इस 1000 के बजट में हमको कुछ अच्छा मिल रहा है इस प्राइस के अंदर। इनकी कुछ वीडियो एक बार हम आपको प्ले करके दिखा देते हैं। आप तो ना देखो, बहुत बढ़िया। हम आपको इस वीडियो में इनका कंक्लूजन दे देंगे पूरे एक साथ पूरी वीडियो का। तो ये कुछ देख लेना एक gaming combo has two distinct बंदे ने components. दिखा रहा है कि इस तरह से आप Sports or gaming keyboard design. ये से कीबोर्ड रहेगा। तो जैसे आप The keyboard also comes with laser keycaps. वायरलेस कीबोर्ड आएगा। Along with standard 104 keys, there are also 12 integrated media control keys. Furthermore, the Windows key, जैसे मैंने आपको बताया, enable 12 मिलियन टाइम्स keeping in mind कीबोर्ड its की, function. और माउस की 3 मिलियन टाइम। अगर आप माउस कॉम्बो में खरीदोगे तो 1000 का आएगा। आप थोड़ा ऑफर लगा लोगे, इनके ऊपर कुछ ऑफर चल रहा है कि 10% ऑफ चल जाएगा AU बैंक के क्रेडिट कार्ड के संग। तो ये ऑफर लग के इसकी प्राइस कम हो जाएगी। थोड़ा इसके रिव्यू देखो। ये ऑफर मैंने आपको बताया अभी। इसके और एक बार रिव्यू देख लेते कुछ बंदों ने क्या रिव्यू करे। रिव्यू से पहले दोस्तों हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले। और हमने कुछ गिव अवे करा था अभी तक। जो भी जिस बंदे ने उस गिव अवे को ना देखा हो तो प्लीज़ उस गिव अवे को जाके देख लेना। एक बार थोड़ा आपको मैं और डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ इसके कीबोर्ड की फीचर के बारे में। से क्या फीचर है, मल्टी कलर रहेगा विद 4 मोड्स है इसमें। 4 मॉडल ब्राइट लेवल 3 मोड है इसके साथ। इसकी आएगी ऑल कीज अनेबल डिसेबल फंक्शन। 2 स्टेप स्टैंड आएगा, देखना है इसके पीछे की तरफ 2 स्टेप स्टैंड आएगा। ये इसकी कुछ क्वालिटी होगी। इसका रिव्यू आप देखते हैं इसके रिव्यू बंदों ने क्या देख रखा है। सबसे पहले क्या मस्त लग रहा है इनका माउस। एक देखने में इतना अच्छा खासा लुक लग रहा है ना आपको 1000 की प्राइस के अंदर। आप 1000 के प्राइस के अंदर मानो तो अच्छा कीबोर्ड है ये आपको। तो हम अगले कीबोर्ड पे भी देखेंगे, पर इसके थोड़े और सिस्टम देख लो कैसे ये बदलता है।
तो इसके 4 मोड आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। इसकी एक बात मेरे को अच्छी लगी, तो एक बार मोड देखना है, इसकी एक पूरी वीडियो देखो एक बार आप, फुल स्क्रीन वीडियो। लाइट बंद हो चुकी है, बंदे ने लाइट बंद कर दी, क्या मस्त लुक दे रहा है। ब्लिंकिंग कर्सर क्या अच्छा खासा कलर आप तो सेट कर सकते हो। ये इनका माउस है, माउस तो कुछ ज़्यादा खास नहीं है, पर हाँ कीबोर्ड इसका अच्छा खासा बजट में है। तो ये अपना स्विच हो गया, इन बंदों ने कुछ रिवो रखे। तो ये अपना पूरा जेब्रोनिक का कीबोर्ड होगा, और इसको खरीदने के लिए हम आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उससे जाके आप खरीद सकते हो। अगले की तरफ चलते तो अगला है बाय प्रोटोकैट की तरफ से ना मल्टीपल कलर्स रेम्बो एलईडी। इसकी प्राइस भी कुछ 1000 से नीचे ही है, पर मैकेनिकल नहीं है, उसकी तरह लुक देगा या आपको RGB देखना है इसमें, यह मस्त लुक देगा। इसके 4 कलर चेंज, 4x5 इसकी साइज है, 4 कीबोर्ड की लेंथ लगा दो, वाटर प्रूफ डिज़ाइन है। वैसे पानी में तो कौन जाता है कीबोर्ड को लेके वैसे ही बोलने के लिए। इसका ये कुछ लगा हाई डेफिनेशन करेक्टर्स, ये कुछ कलर्स सस्पेंसेस की के साथ आएगा। रेम्बो ब्लैक लाइट आएगी, देख लें इसमें। ये 2 कलर कीज है। एक बार इसको आपको पूरी हाई क्वालिटी की इसकी पूरी आपको मैं रिव्यू दे दूंगा। तो उससे पहले हम इसका प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन पढ़ते हैं। उससे पहले अगर आपको हम फिर रिमाइंड करते तो पहले एक बार प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन पढ़ लेते हैं, एक बार आप देख लो। तो ये इसका प्रोडक्ट नोट दिस इज नॉट एक्चुअल, जैसे मैं आपको बताया मॉडल है, कोई एक्चुअल मैकेनिक कीबोर्ड नहीं, पर उसकी जगह आपको फील देगा। तो इसके लिए हमने इसको देखा है कि इससे 1000 से नीचे ये बजट में आता है कुछ, जैसे आप वो जेब्रोनिक के पहले वाला आते थे उससे बढ़िया। तो आप 1000 में अगर कुछ फील करना चाहते हो मैकेनिकल तो इसे खरीद सकते हो। इसकी कुछ रेटिंग है अमेज़ॉन पे, प्लीज़ यूज़ करके देख लेना, स्टॉप करके बोले तो 2.8 हो जिसकी रेटिंग है, क्योंकि मैं आपको बताया ये ज़्यादा है वो नहीं है जैसे जेब्रोनिक के से वो थे, उनकी तो प्राइस ज़्यादा अच्छी थी, वो इससे थोड़े से क्वालिटी अच्छे है, पर ये सबसे ये चल रहा है इस समय। और ये भी आपको थोड़ा 700 तक के मिल जाएगा। इन पर भी कुछ ऑफर चल रहा है, को एक इस पर भी 10% ऑफ चल जाएगा AU बैंक के क्रेडिट कार्ड के संग। मैं आपको देख के बता रहा हूँ, इसका हमने कुछ रिव्यू के रेटिंग देखी कि अमेज़ोन पे किस बंदों ने कैसी रेटिंग दे रखी है। तो ये पूरा अपना सब इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं, पर हमने आपको इसके लिए बताया कि इस बजट के अंदर आपको 700 तक के अंदर एक मैकेनिकल कीबोर्ड मिल जाएगा। ये इससे अच्छी बड़ी क्या बात है। ये आपको फील देगा ना कि मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं है, आपको फिर से उसकी तरफ कोई फील देने वाला है। इसकी RGB सब एक तरह इसने लुक ऐसे बनाए कंपनी ने कि आपको मैकेनिकल कीबोर्ड लगे। पर ये अगर आप पहले से कुछ 5-10 हज़ार का कीबोर्ड चलाते तो आपको ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा, जो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा बिल्कुल भी। अगर आपको कुछ नया फील करना है तो आप इसे बिल्कुल जाके खरीद सकते हो। तो ये इसका पूरा कुछ रिव्यू हो चुका है, और आप आज के लिए हम आपसे धन्यवाद देते हैं। प्लीज़ आपने हमारा कीमती समय दिया। ओके बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो